सारे ही थोड़े बहुत धन्यवादी हाँ जिहड़े साढ़े बहुत ही ब्रीफ सदे दे उत्ते तुसीं वड्डी गिणती च पहुंचे और असीं तुहाडियां कुछ प्रॉब्लम्स नूं मुख रखदे होए स्टेज दे पिछे भी एक प्रेस ब्लॉक तुसीं देखिया उह बणाया ते इत्थे भी क्योंकि बड़ी परेशानी पहलां आउंदी सी सारी प्रेस नूं सानूं भी तां उह इक किस्म दा हौज पौज हुंदा सी तां इह थोड़ियां प्रॉब्लम्स भी देखदे होए ते साडियां भी प्रॉब्लम सन उहनूं देखदे होए एक प्रेस ब्लॉक बनाया तां मैं कहिंदा वी एक डेकोरम जिहनूं कहिंदे इंग्लिश दे विच डेकोरम बणिया तां इह चाहीदा भी है। दूसरी बेनती है कि टाइम का भी असीं ध्यान रखिया। पहला नॉर्मली हुंदा सी कि मीटिंग बड़ी लेट होनी और उस तो बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कदे 7:30 बजे कदे 8 बजे उहदा भी कोई दैट डज नॉट मेक एनी सेंस क्योंकि लेट भी हुंदा उस नाल कवरेज भी नहीं हुंदी। इस लई तां ही अज सोचिया भावें अंडर जिहड़ा एजेंडा है अज कन्फाइन टू ओनली लीगल प्रॉब्लम सन जिहड़ियां सारे फार्मर्स नूं आ रहियां ने ते उहदे नाल रिलेटड इशू ते ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਬਰੀਫ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਦੇ ਮੈਂਬਰਸ ਨੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਵੱਲੋਂ ਕੰਸਟੀਚਿਊਟਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁਤਾ ਅਸੀਂ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਲਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਵੱਲੋਂ ਕੰਸਟੀਚਿਊਟਡ ਜਿਹੜਾ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਭੰਗੂ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕਨਵੀਨਰ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਟਿਆਲਾ ਇਹ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਦੇ, ਵਿਕਾਸ ਇਸ਼ਰ ਮੈਂਬਰ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ, ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹਰਿਆਣਾ ਮੈਂਬਰ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਅਤੇ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਐਡਵੋਕੇਟ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਮੀਟ ਬੁਲਾਈ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਲ ਦੀ ਕੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਲਾਪਤਾ ਨੇ, ਔਰ ਦੂਜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸੀਰੀਅਸ ਇਸ਼ੂ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 26 ਦੀ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਰੈਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਫਾਰਮਰਸ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਫਾਲਸਲੀ ਇੰਪਲੀਕੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਟੈਰਰ ਫੈਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਨੋਟਿਸ ਕੁਝ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਰਜਿਸਟਰਡ FIR ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੁਝ FIR ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਆਡੈਂਟੀਫਾਈਡ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਅਕਿਊਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਭੇਜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨ ਦੇ ਬਹਾਨੇ, ਦੇਅਰ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਟੂ ਫਾਲਸਲੀ ਇੰਪਲੀਕੇਟ ਦੈਮ ਇਨ ਫਾਲਸ ਕੇਸਿਸ, ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਨੇ ਬੜੀ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਲਿਆ। ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲਾਂ ਬਰੀਫਲੀ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖਣਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੋ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਹੋਇਆ ਉਹ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੇਦੋਸ਼ੇ ਕਿਸਾਨ ਸਨ, ਨੌਜਵਾਨ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਰਾਊਂਡ ਅਪ ਕੀਤਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਲੀਗਲ ਕਨਫਾਈਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ 2-2, 4-4 ਦਿਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਕੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਿਆ। ਇਨੀਸ਼ਲੀ 122 ਫਾਰਮਰਸ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀਆਂ ਧਾਰਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 307 ਅਟੈਂਪਟ ਟੂ ਮਰਡਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਸੀਰੀਅਸ ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਔਰ ਨੋਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਧਾਰਾ ਸੀ, ਬਹੁਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ 307 ਲਗਾਈ, ਜਦਕਿ 307 ਕੇਵਲ ਜਿਹੜੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਲੋਕ ਨੇ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ 307 ਵਰਗੀਆਂ ਧਾਰਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਦੂਸਰਾ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ 395, 397 ਜਿਹਨੂੰ ਡੈਕੋਟੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਧਾਰਾਵਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੀ ਵੀ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਟਕਣ ਔਰ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸੈਟਬੈਕ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਬੋਤਾਜ ਹੋਵੇ। ਦੂਜਾ, ਅੰਦੋਲਨਕਾਰੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਪਸਤ ਹੋਣ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਨਸੂਬਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਨਾ, ਝੂਠੇ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਾਇਰ ਕਰਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨ 26 ਔਰ 29 ਦੀ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਮਿਸਿੰਗ ਨੇ, ਅਨਟਰੇਸੇਬਲ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਟੈਰਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ, ਕੁਝ ਤਾਂ ਟੈਰਰ ਤੋਂ ਭੱਜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਇਲੀਗਲ ਕਨਫਾਈਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਉਹ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਅਜੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਐਸੇ ਨੇ
ਜਿਹੜੇ ਟੈਰਰ ਤੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਦੂਰ ਦਰਾਡੀਆਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਟਿਕੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਓਨਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪੁਲਿਸ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਨਸਟੇਬਲ ਸਾਰੀ ਕਥਨ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਗਾਇਬ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਵਾਬਦੇਹੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਲਿਖ ਕੇ ਹੀ ਭੇਜੀ ਹੈ, ਬਟ ਉਹਦਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਆਰ ਕੀਪਿੰਗ ਮਮ। ਇਸ ਲਈ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਦੂਜਾ ਕੰਸਰਨ ਇਹ ਵੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਟਰੇਸ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਵੀ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਇਨੀਸ਼ਲੀ 38 ਪਰਸਨ ਸਨ ਦੋਜ਼ ਹੂ ਆਰ ਨੋਟ ਟਰੇਸੇਬਲ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਐਫਰਟ ਨਾਲ, ਸਾਡੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦੀ ਐਫਰਟ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁਣ ਲੇਟੈਸਟ 16 ਪਰਸਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਦੋਜ਼ ਹੂ ਆਰ ਮਿਸਿੰਗ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9 ਬੰਦੇ ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਨੇ, 1 ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੋਂ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੇ। ਵੀ ਆਰ ਟਰਾਈਂਗ ਅਵਰ ਲੈਵਲ ਬੈਸਟ ਟੂ ਟਰੇਸ ਦੇਮ ਆਲਸੋ। ਅੰਤਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਸਾਡਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ, ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਕੌਂਸਟੀਚਿਊਟ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ, ਉਹ ਨਾਲ ਕੋਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕਰਕੇ ਅੰਡਰ ਅਵਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਲਾਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਪਰਸਨਸ ਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸੀਰੀਅਸ ਧਾਰਾਵਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮਸਲਿੰਗ 307 ਨਹੀਂ ਸੀ, 395 ਨਹੀਂ ਸੀ, 397 ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 8 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਬੇਲ ਹੋ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। 122 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਲ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਬਟ ਦੇ ਆਰ ਸਟਿਲ ਇਨ ਕਸਟਡੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਸੈਚਰਡੇ ਔਰ ਸੰਡੇ ਹੈ, ਦੇ ਕੈਨ ਨੋਟ ਬੀ ਰਿਲੀਜ਼। ਇਸ ਲਈ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਉਹ 2 ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਦੀ ਉਮਰ 70 ਸਾਲ ਹੈ, 1 ਦੀ 80 ਸਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ 112 ਬੰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। 112 ਬੰਦਿਆਂ ਲਈ ਅਸੀਂ 5 ਦੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਬੇਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਅਤੇ ਐਸਾ ਐਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਈਫਰਕੇਟ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਾਅਦ 'ਚ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਏਜ ਫੈਕਟਰ, ਦੂਜਾ ਫੈਕਟਰ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯੰਗ ਹੋਣ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਰਟ ਉਸਦਾ ਲੀਨਿਟ ਵਿਊ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਫਾਲਸਲੀ ਇੰਪਲੀਕੇਟ ਕਰੋ, ਦੈਨ ਯੂ ਆਰ ਮੇਕਿੰਗ ਵੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਪਰਸਨ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਰਟ ਹੈ ਉਹ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਲਿਮਿਟ ਵਿਊ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੇਲ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ, ਬੇਲ ਲੈਣ ਦਾ, ਉਹ ਬੜਾ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਪਰਸੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਸਾਰਾ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਿਹਾੜ ਜੇਲ੍ਹ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਾਰ ਯੋਰ ਕਾਇੰਡ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਪਹਿਲੇ ਵਾਰੀ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਦੇ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਨੇ ਤਿਹਾੜ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਮੀਟਿੰਗ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ, ਕੇਵਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਵੀ ਵਰਚੁਅਲ ਮੀਟਿੰਗ ਅਲਾਊਡ ਹੈ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪ ਪੇਸ਼ੇ ਦੇ ਵਕੀਲ ਹਾਂ, ਵਕੀਲ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ 2 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਸਾਡੀਆਂ 'ਚ ਲੋਕ ਵੀ ਸਮਝਦੇ ਸਨ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ। 29 ਤਰੀਕ ਦੀ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਪਰਲੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਵਾਪਰੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨਾਂ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ, ਜਿਹਦਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਕਾਜਮਪੁਰ ਉਹਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇੰਜਰਡ ਹੈ, ਕੀ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਕੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਦਾ ਵੇਰਵਾ। ਦੂਜਾ ਪਰਸਨ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਮੋਗਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਿੰਡ ਦੇ 11 ਨੌਜਵਾਨ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਦੂਜੇ ਰੂਟ 'ਤੇ ਗਏ ਟਿੱਕਰੀ ਤੋਂ, ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਣਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪਰੇਡ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਉਹ ਰੋਕੇ ਅਤੇ ਰੋਕ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੇਰ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਲੈ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ 11 ਨੂੰ ਹੀ 307 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਇੱਕੋ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨੇ ਉਹ, ਮੋਗਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਰਿਓ, ਯੈਸ। ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਮਿਲੇ ਸੀ। ਦੋਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸਟੋਰੀ ਪੁੱਛੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਧੱਕਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਮੁਕੱਦਮੇ 'ਚ ਪਾਇਆ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਉਹ ਹੈ ਬੜੇ ਹੌਸਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਸਾਡੀ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਕੁਟਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਹਾਲਤਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੌਸਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਉਹ। ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਗੱਲ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਆਵੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਹਤਮੰਦ ਹਾਂ ਔਰ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਹੋਈ। ਤਾਂ ਬੇਲ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬੇਲ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤਾਂ ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਅੰਤਲੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ
माली जिहड़ी सहायता संयुक्त किसान मोर्चा अपने फंड दे विचों देना चाहुंदा सी तां हुण तक उसी उहनां नूं किन्ने कंटीन दा खर्चा कोई होर खर्चा थोड़े पैसे उहनां दी जेब दे विच होण तां असी 2-2 हज़ार रुपया पर हैड जिहड़े 112 बंदे सन उहनां नूं कल ਉਹ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਡਿਸਬਰਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਟੀਨ ਦੇ ਕਾਰਡ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕਾਊਂਟਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਾਂਗੇ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਪਿਊਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੇਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਕਰਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ 2-2 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਬੜਾ ਗ੍ਰੇਟ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਲਾਪਤਾ ਹੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਬੰਧਨ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਵੀ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਮੁੱਖ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਆ ਰਹੇ ਆ ਹੋਰ ਕੁਝ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪਟਿਆਲਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਾਰਵਾਈ ਇਹ ਹਿੰਦੀ ਮੇਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਚਲੋ ਦੋਸਤੋ ਜੋ पुलिस की तरफ से अंडर सेक्शन 160 जो 160 के तहत नोटिस भेजे जा रहे थे और इसके अलावा इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने के लिए जो नोटिस भेजे जा रहे थे वो बहुत से लोगों को गए हैं अलग अलग सूबों में यूपी में हरियाणा में पंजाब में तो ये टेरर क्रिएट करने के लिए ये तो हम समझ रहे हैं लेकिन वो किसान पूछ रहे थे तो कल हमने अपने जो लीगल कोर कमेटी है जो अब 12 मेंबर्स की है उसमें हरियाणा के भी कुछ वकील हरपाल सिंह जी की बदौलत बीके यू चुडूनी की बदौलत उस कोर कमेटी में शामिल हुए हैं तो इन 12 मेंबर्स का हमने नंबर है जो आपके माध्यम से भी हम लोग लोगों के सामने रखेंगे कोई भी किसान जिनको ये नोटिस जा रहे हैं वो सीधा पुलिस के पास मत जाए आपके माध्यम से कहना चाहते हैं वो इन वकीलों से या प्रेम सिंह भंगू जी के साथ या रिस्पेक्टिव अपनी ऑर्गेनाइजेशन जो उनका कोई जथेबंदी है उसके माध्यम से हमसे संपर्क करे या जो कोर कमेटी के वकील है उनसे सीधा फोन पे बात करे हम वकीलों के माध्यम से उनका रिप्लाई देंगे क्योंकि मालूम ये पड़ा है कि जो दो लोग सीधा बुलाए गए के डॉक्यूमेंट लाई है अपने उनको गिरफ्तार करके तिहाड़ भेज दिया गया तो ये एक ट्रैप है आपके माध्यम से इस तरह से बहुत से लोगों को बिना किसी पूछताछ के बिना कोई इस तरह से उनको जेल में डाला जाएगा क्योंकि अभी तक पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 44 एफआईआर्स हैं और गिरफ्तारी अभी तक सिर्फ 14 एफआईआर्स में हुई है बाकी एफआईआर में अभी कोई गिरफ्तारी नहीं है 22 एफआईआर की कॉपीज हमारे पास हैं बाकी अभी तक एफआईआर की कॉपीज भी नहीं मिली हैं तो इसलिए इसमें काफी गड़बड़ होने की आशंका है इसलिए वकीलों के हिसाब से ही इसमें मूव किया जाएगा कोई भी किसान आपके माध्यम से कह रहे हैं कि अगर पुलिस कोई नोटिस भेजती है वो सीधा मत जाए संयुक्त किसान मोर्चा के साथ संपर्क करे और उन वकीलों के साथ संपर्क करे जिनका पैनल हमने अपने मोर्चा के पेज के ऊपर भी डाला है और आपके माध्यम से भी इसको हम जनरल पब्लिक के पास लेकर जाएंगे ताकि जो इसमें किसी भी तरह का किसी के साथ कोई बेइंसाफी ना हो बाकी हरपाल सिंह लापता के बारे में इसके माध्यम से जो किसानों को डराना चाह रही है एक आंदोलन को दबाने की कोशिश कर रही है वो इसमें बिल्कुल कामयाब नहीं होंगे देखिए आंदोलन बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा था और चल रहा है और आगे भी चलता रहेगा और आपके माध्यम से मैं सरकार तक ये भी कहना चाहूंगा हम ये जीत के ही जाएंगे यहाँ से ऐसे जाने वाले नहीं हैं आप चाहे कितने ही जुल्म कर लीजिए हर जुल्म का जवाब हम ऐसे ही देंगे तो सारी जानकारी दे दी आप सभी कुलदीप सिंह दो मिनट ले आपकी तो बता दिया है मिसिंग के बारे में जो फॉल्स केसेस जैसे भी है इसके बारे में हम समझेंगे भी गवर्नमेंट का जो एटीट्यूड है वो कोई डेमोक्रेटिक नहीं है वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ भी है मॉरेलिटी के खिलाफ भी है लीगैलिटी के खिलाफ तो है क्यों है मैं तो इस के तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ क्योंकि हर शहरी का
ये राइट टू प्रोटेस्ट है, मगर यहाँ गया प्रोटेस्ट के बाद भी, उस डेट के बाद भी लोगों के खिलाफ ऐसे पर्चे दर्ज किए जा रहे हैं जो काफ़ी निंदन योग है। 29th को किसी के, 28th को किसी के खिलाफ, इसी तरह अब भी सामने आ रही है FIR बहुत लेट भी, उस घटना के बाद भी आ रही है। और दूसरी बात, ये नोटिस वगैरह का जवाब की बात करते हैं, नोटिस भेज दिए उसके बाद FIR दर्ज कर दी, आमतौर पे होता है, नोटिस होता है, जो प्रोसीजर है लीगल प्रोसीजर, देख रहे हैं हम कॉन्स्टिट्यूशन की भी बात होती है, सब कुछ होते हैं, जो उनका जवाब उड़ी के बिना है, उसका जवाब का वेट किए बिना उन्होंने डायरेक्टली FIR किसी को कहीं से पकड़ के, किसी को किसी जगह से पकड़ के, विदाउट एनी प्राइमा फेसाई एविडेंस वी कैन से, तो उनके ऊपर ये केस फॉल्सली इम्पोज किए जा रहे हैं। क्या ऐसी सरकारों को जो अपने जो सिटीजन्स हैं, जिनके कुछ राइट्स दिए हुए हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, लीगल राइट्स हैं, तो उनके ऊपर ऐसे व्यवहार करना गवर्नमेंट का, क्या उसका राइट टू गवर्न ये है? हम इसी बात पे जोर देंगे कि मॉरल राइट गवर्नमेंट ने लूज कर लिया है। पहले तो वो साजिश के अधीन जैसा किया कुछ बताया कि हम कोई भी जो किसान है उसका किसी का लाल किले पर झंडा लहराना, जो उनका अपने आदमियों से लहरा के केस दूसरों पर डाल, ये सब मूवमेंट को सेबोटेज करने के लिए। सो हम तो ये कहेंगे कि ऐसी गवर्नमेंट को जो लोगों की राय से बनती है डेमोक्रेसी में, तो अगर ये सेमी फासिस्ट तरीके से बिहेव करे, लोगों के ऊपर ऐसे झूठे केस फॉल्सली इम्पोज करे, अपने सिटीजन्स को भी एलियंस के तरह, दूसरे देश के शहरियों की तरह बिहेव करे, ऐसी सरकार को मेरा ख्याल है कोई ज़्यादा मॉरल राइट नहीं है कि इस देश पर कोई राज कर सके। सो ये भी बात हम कहेंगे, चाहे आज चाहे कल, वो पॉलिटिकल बात है, ऐसी सरकार ने अपनी ग्राउंड खुद तैयार कर ली है, ग्रेव अपनी खुद तैयार कर ली है। सो इसलिए ज्यादा देर नहीं लगेगी, अब जो भी है कुछ भी है, इसीलिए तरह तरह के षड्यंत्र जो रचे जा रहे हैं वो सारे काउंटर प्रोडक्टिव हो रहे हैं। सच्ची बात आखिर आनी है, आती है उसको देर तो लगता है, झूठ थोड़ा जल्दी बोलता है, झूठ से झूठ बात करता है। सो मैं तो इतना ही कहूंगा, इस सरकार को अभी भी वक्त है कि ये मांगे माने जो फॉल्स केस जो इन्होंने बनाए हैं उसकी हाई लेवल इंक्वायरी, जुडिशियल इंक्वायरी हो, और जो सब जो घटनाक्रम है उसकी सब जुडिशियल इंक्वायरी होकर, जो ऐसे इनोसेंट बच्चे हैं जो फंसाए जा रहे हैं, जिनका कोई तलक भी नहीं है, जिन लोगों का कोई तलक भी नहीं है, वो गए भी नहीं है वहाँ, तो उन सब लोगों को वैसे ही झूठे केसों में फंसा कर उनको परेशान करना, उनको हरास करना, ये सरकार की जो नीति है, मैं नीति नहीं कहेंगे, ये बद नीति है। सो ये सरकार को वापस केस लेने चाहिए तुरंत, हम मांग करते हैं, और जो घटना क्रम है उसकी कोई जुडिशियल हाई लेवल इंक्वायरी होनी चाहिए। जैसे कहा है साथी ने हमारे ना, हमसे पहले जो पहली हमने रिप्रेजेंटेशन दिल्ली गवर्नमेंट को, जिसमें चीफ मिनिस्टर थे, उनके होम मिनिस्टर थे और दूसरे मिनिस्टर थे, सबसे पहली रिप्रेजेंटेशन में फर्स्ट जो हमारी डिमांड यही थी कि इसकी जुडिशियल इंक्वायरी, कम से कम हाईकोर्ट का जज या सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज हो, टोटल कॉन्स्पिरेसी विच वॉज हैच्ड बाई द गवर्नमेंट इन कनाइवेंस विद द पुलिस एंड द हंड्रेड ऑफ फार्मर्स हैव बीन इम्प्लीकेटेड इन फॉल्स केसेस, की सारे जो हुआ घटनाक्रम इसकी इंक्वायरी हो। आज भी हम आपके माध्यम से ये मांग को उठाते हैं यहाँ पे कि टोटल घटनाक्रम जिसमें लोग जेलों के अंदर जितने नोटिस फाइल से जा रहे हैं, इसकी टोटल फ्री एंड फेयर इंडिपेंडेंट एजेंसी उससे गवर्नमेंट इसकी इंक्वायरी कराए, ताकि पता चले कौन दोषी है कौन दोषी नहीं है। ये हमारी आज भी नंबर वन डिमांड है, हम मांग करते हैं। जो शो कॉज नोटिस है उनका जवाब भी जो हमने तैयार किया, उसके जवाब में भी हमने फर्स्ट यही लिखा है कि डिमांड जुडिशियल इंक्वायरी
फ्रॉम हाई कोर्ट जज और रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज, तो आपका लेंगे। विकास मिश्र जी पहले एक दो मिनट बात कहेंगे, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन लेते हैं। बस थोड़ा जा। साथियों, ज्यादातर बातें तो बता दी हैं, लेकिन कुछ लैंग्वेज प्रॉब्लम होने की वजह से एक दो बात मुझे रिपीट करनी पड़ेगी, क्योंकि ये बात आम किसान तक पहुंचानी है और लैंग्वेज की बड़ी समस्या रहती है। तो 122 टोटल किसान गिरफ्तार हुए थे, जिनमें से 8 की जमानत हो चुकी है, 2 की जमानत लग चुकी है, हो चुकी दो की और जमानत हो चुकी है और 5 की और लगा ली है। एक तो सभी किसान साथियों को मैं आश्वस्त करना चाहूंगा कि पूरी जिम्मेदारी के साथ संयुक्त किसान मोर्चा अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है, और जो 38 किसान गुम हुए थे उनमें से अभी 16 बाकी हैं, बाकी को वकीलों की मदद से संयुक्त किसान मोर्चे की लीगल जो टीम है उसके प्रयासों से ढूंढ लिया गया है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा, जो भी जिस भी किसान साथी का ट्रैक्टर गुम है या जो नोटिस जो आ रहे हैं तरह तरह के, वो कमेटी ने आपको बता दिया है, ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता आपने नहीं है। वकीलों की जो कमेटी है वो आपको उन नोटिसों का जवाब बना करके भेजेंगे, उनके फोन नंबर हम अपने अपनी आईडी से भी, मीडिया के माध्यम से भी, संयुक्त किसान मोर्चे का जो पेज है उसके माध्यम से भी हम आपको दे देंगे। और कोशिश ये करें कि वकीलों की सलाह के बगैर कोई भी कहीं भी पेश ना हो, क्योंकि कई तरह के FIR दर्ज हुए हैं, कई क्राइम ब्रांच से नोटिस आ रहे हैं, कहीं कोई पुलिस से आ रहा है, कोई कोर्ट से आएगा, तरह तरह के नोटिस आ रहे हैं। इसलिए सभी किसानों से निवेदन है आपके माध्यम से। और दूसरी बात, जो जिस प्रकार की धाराएं जो किसानों के ऊपर लगाई गई है, 395 धारा डकैती की है, मैं आपके माध्यम से सरकार से पूछना चाहता हूं कि एक भी दुकानदार 26 तारीख की, एक भी दुकानदार, एक भी रेहड़ी वाले की एक भी शिकायत, डकैती तो बहुत बड़ी बात है, एक मूंगफली चोरी की भी शिकायत अगर सरकार ढूंढ के ला दे तो हम मान लेंगे कि किसान दोषी है। लेकिन जिस प्रकार से इन्होंने 395 307 अटेम्प्ट टू मर्डर, हत्या करने का प्रयास, इस प्रकार के किसान को बदनाम करने का, और मैं ये समझता हूँ कि जो संविधान अंबेडकर जी ने लिखा था, जो लोकतंत्र हमने देश की आजादी, देश को आजाद करवा के जिस लोकतंत्र की स्थापना हमने करवाई थी, उस लोकतंत्र और संविधान की हत्या खुलेआम आज भारत सरकार के अंदर सरकार कर रही है। निर्दोष किसानों के ऊपर इतनी बड़ी बड़ी धाराएं जिनके ऊपर लगानी चाहिए थी, वो तो आज भी साथियों 183 MPs आज भी सनन्य अपराधी, गैर जमानती अपराधी आज भी संसद के अंदर बैठे हैं, लेकिन किसानों को जबरदस्ती पकड़ के नौजवान छोटे छोटे बच्चों को जेलों में जो डाला जा रहा है वो बिल्कुल अन्याय है, और सरकार के लिए और देश के लिए, देश के लोकतंत्र के लिए बहुत ही खतरनाक है। धन्यवाद सर। हाँ जी, 38 में से 22 लोगों आइडेंटिफाइड हो चुके हैं, उनमें से कुछ तो जेल में ही थे, कुछ घर वालों के पास पहुंच चुके हैं। दिल्ली पुलिस का जो इन्फॉर्मेशन है, जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है, वो 44 FIR का था। हमारे पास जो हमारे लीगल पैनल ने हमें बिल्कुल ब्रीफ किया सारा कुछ ढूंढने के बाद, कि जो 122 लोगों का अरेस्ट हुआ वो 14 FIR में हुआ। हमारे पास 22 FIR की कॉपी है, अभी 22 FIR वजूद में नहीं है, सिर्फ दिल्ली पुलिस के पास है, वो अभी तक नहीं मिले, जबकि FIR रजिस्टर होने के बाद कोर्ट में प्रोड्यूस होती है वो FIR, हमारे पास नहीं है वो अभी। तो यह हम लोग ये देख रहे हैं कि जो ये नोटिस भेजे जा रहे हैं, उन नोटिसों के इवज में उन किसानों को या उन लोगों को इन FIR में डालकर गिरफ्तार किया जाएगा। इसलिए हम लोग किसानों को कह रहे हैं कि आप सीधा मत जाएं। ये दो लोगों के साथ हुआ है, कल हम जब तिहाड़ में मिलने गए हैं गेट नंबर 4 पे, तो दिल्ली के एक आदमी थे, वो आए
उनका लड़का उस दिन जा रहा था तो उसका कोई फुटेज होगा, तो उनको बुलाया गया वहां पे और उसको धर लिया गया। उसको प्रूफ देने के लिए बुलाया था कि डॉक्यूमेंट लाओ अपनी गाड़ी के जाओ, और उसको धर लिया गया, वो तिहाड़ जेल में अंदर है। तो इस तरह से मापे बहुत परेशान है। तो ये बात कल हमें ये समझ में आया कि ये क्यों हो रहा है, तो इसलिए कल ही लीगल पैनल के साथ जब बात हुई तो इस बात के ऊपर बिल्कुल स्ट्रिक्ट थे कि कोई भी आदमी पुलिस के नोटिस के ऊपर डायरेक्ट पुलिस स्टेशन नहीं जाएगा, वो वकीलों से बात करे, वकील उसका जवाब देंगे जो भी देना होगा उसकी सारी बात सुन के लेने के बाद। तो ये हम लोगों ने टीम अपॉइंट की है, वो उनको उनका वकालतनामा जो पावर ऑफ अटर्नी जिसको बोलते हैं वो भी साइन करवाएंगे और उनको गाइड भी करेंगे। जो किसी ऑर्गेनाइजेशन संगठन से जुड़ा है एसकेएम के अंदर, वो अपनी रिस्पेक्टिव यूनियन की प्रेसिडेंट की तरफ से भी हमारे पास बंगू साहब के साथ आ सकता है। तो ये एसकेएम का टीम है। तो जो एक प्रोपेगेंडा भी है कि इन लोगों के लिए क्या हो रहा है, मेरे ख्याल में वो बिल्कुल क्लियर है, हम लोग पहले दिन से ही लगे हुए हैं, क्योंकि दूर से आए हैं तो दिल्ली के अलग अलग कोर्ट्स में वकीलों का एक नेटवर्क ऑर्गेनाइज करना तो उसके लिए कुछ वक्त लगा, लेकिन अब 150 से ऊपर वकीलों का दिल्ली की अलग अलग कोर्ट्स में एक नेटवर्क है, वो अपना काम करेंगे, सभी रेस्पेक्टिव कोर्ट में इन केसों को देखेंगे जब जब आएंगे, वो बेल एप्लीकेशन भी फाइल करेंगे, अलग अलग काम करेंगे। और इसमें हमें बहुत सी संस्थाओं ने हेल्प भी किया, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का भी हेल्प है, बहुत से और वकील जो वॉलंटियर इसमें सेवा करने के लिए आए हैं उनका भी हेल्प है। इन सभी को हमने कोऑर्डिनेट किया है और इनको सभी को कोऑर्डिनेट करके कोर कमेटी बनाया। तो उन्होंने चार वकील साढ़े काम कर रहे हैं, अमरबीर सिंह भुल्लर उन्होंने बिच ने, तो यह जी सा कोर कमेटी है 12 मैंबर की, वो 24 बिच है, ठीक है जी। तो यह बिल्कुल स्पष्ट है 150 वकीलों का टोटल नैटवर्क काम कर रहा है। ईवन जेड़े वकील साढ़े नाल वखो वखरे समय से समर्थन देन लिए आए ने, चाहे वह हरियाणे वखो वखरिया 12 तो आए जा पंजाब चो आए जा यूपी चो आए वक् वक् बॉर्डर से, उन्होंने रिस्पेक्टिव सूबे असी काम दिता है। जे कोई मान लो किसी परिवार की बेल है, वो कोई डाकूमेंट्स चाहिए ने, तो उन्होंने प्रोपर गाइड करने भी कि डाकूमेंट्स लैके जा, क्योंकि आम सधारण किसान कई बार उन्नी गल नहीं समझ आती जी वकील एक दूजे करते हैं, तो उन्होंने उन्होंने आम भाषा भी आह डाकूमेंट लैके जाने की लड़ होगी जो बेल है जी। तो इसलिए एक प्रोसैस है, उस प्रोसैस च बिल्कुल है कि कोई घटना आ जुडिशरी की जो हालत है, सुप्रीम कोर्ट के जजा ने भी कहा, इस करके जी सारी सिचुएशन च एक प्रेजिडेंट जिन्हों कहें एक राह बना का सवाल है, तो वह लीगल जेडे प्रैक्टाइजिंग वकील ने वो इसलिए बैटर वे नाल सारा कुछ करनगे। पर असी थोड़े माध्यम राही ये जरूर कहना चाहते हैं कि जेड़े भी किसान उस दिन जेलों च डके गए ने, उन्हों का संयुक्त किसान मोर्चा बिल्कुल पैरवाई कर रहा हर पक्षों, इकनोमिकल भी तो लीगल भी। असी कुछ लोगों की सहायता की है, जे होर भी लोड़ होगी तो सहायता करांगे। एक थोड़ा जहा इसमें ऐड करना चाहते हैं एक सिंह इसी पर, कि जो क्रिमिनल केसेस हैं 307 वगैरह जिसका हमने बताया है, 307 के लिए हम मेन जो बेल एप्लीकेशन वगैरह उन्हें पैरवाई करने के लिए है ना, हाई कोर्ट से बहुत नामवर फौजदारी के वकील हैं रजिंदर सिंह चीमा, चंडीगढ़ हाई कोर्ट से, मैं भी चंडीगढ़ हाई कोर्ट में ही हूँ, तो रजिंदर सिंह चीमा वो सीनियर एडवोकेट हैं, तो उनसे सारा डिस्कशन करके उनकी देख रेख में जो हमारा पैनल यहाँ का भी है और दिल्ली का पैनल भी है, तो वो 307 की कम से कम, क्योंकि उसमें बहुत ध्यान से मेडिकल रिपोर्ट देखना उसका, 307 उसमें मेड आउट है कि नहीं है, अगर मेडिकल एग्जामिनेशन में कोई इंजरी ऐसी ना हो जो डेंजरस टू लाइफ है, किसी वाइटल पार्ट पर ना हो, देन 307 जो मेड आउट नहीं होती एज पर लॉ, इसलिए हम बेल एप्लीकेशन है वो उनके कंसल्टेशन में फाइल करवा रहे हैं। तो जैसे रमिंदर जी ने बताया कि ऐसा नहीं, हम दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है जो, उन्होंने हमको वहां पे ऑफिस इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्यूटर दे है प्रोवाइडेड एवरीथिंग, हमारी टीम वहां भी बैठती है, उनके भी काउंसिल हैं, तो हमारे ही वकील हैं, जैसे हरियाणा के दूसरे लोग हैं, चंडीगढ़ वाले हैं, हम जाते हैं, तो दिस इज एक कंसोलिडेटेड कोऑर्डिनेटेड एफर्ट जो हम कर रहे हैं, इसलिए उनका विशेष धन्यवाद हमने किया है, सब एफर्ट्स हम कर रहे हैं इसमें। तो आप
वो इस तरह है जी के संयुक्त किसान मोर्चे का जो पैनल है ये जिथे बाकी बेदोशे लोग जिलों के बच्चे वो कार्रवाई कर रहे हैं उन्होंने बेलों के लिए साड़ी सिंपथी हर उस इंसान नाल है जिस नाल पुलिस ने धक्का किया ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन की है उन्होंने गलत धाराओं के लंबा समा पहला पुलिस कस्टडी च रखे बाद तो बाद जेल के रखे जो तक नवदीप कौर का केस है इस उपर तीन एफ आई आर ने दो केसों के बेल मिल गई है तो एक केस के जी बेल है वह डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तो रिजेक्ट हो गई है तो साढ़े चंडीगढ़ तो जिस तरह रजिंदर सिंह चिन्ना वकील ने जिक्र किया उन्होंने जूनियर की टीम लगी हुई है ऑलरेडी साढ़े नाल भी इन टच है कि उसके सारे डाकूमेंट्स एफ आई आर मेडिकल एग्जामीनेशन क्योंकि सैक्सुअल हरासमेंट के भी एलीगेशन लग रहे हैं वह भी विदाउट मेडिकल एग्जामीनेशन वो अफर्म नहीं हो सकते इसलिए वह सारा कलैक्ट किया जा रहा है वह जो होएगा वो बेल एप्लीकेशन जल्दी तो असं भी वो सहयोग कर रही है साड़ी टीम भी तो चंडीगढ़ तो भी कर रहे हाई कोर्ट बेल एप्लीकेशन फाइल करा पर दूजा यह है भी वह घटना जी एक वर्कर डिस्प्यूट है थोनों सारे पता है कि असी तो इतने एक फार्मर्स के इशू जोड़े तीन खेती कानून ने और एम एस पी के कानून वो लड़ाई लड़ रहे हैं वर्कर्स के डिस्प्यूट देश के बहुत ने कुंडली बड़िया छोटी छोटी फैक्ट्रिया ने उन्होंने सारे वर्कर्स के डिस्प्यूट ने असी इन्ना समा नहीं कि एडे वे संघर्ष तो जोड़ा सारा दुनिया का संघर्ष है हूँ शांतमई वो निकल के पहला सारे वर्कर्स के डिस्प्यूट लीए यह साढ़े लिए नंबर दो तो नंबर एक खेती का पर क्योंकि एक घटना साढ़े मोर्चे नज़दीक वापरी है असी उस टाइम कंडम भी किया साढ़े साथी भी गए तो बाद जिनी असी उसकी हैल्प कर सकते हैं अपने उस की जा रही है बेल ली और होर सारे उस असी रिप्रैशन कंडम किया जी इलीगल जी हरैसमेंट है कन्फाइनमेंट है उन्होंने कंडम किया बेल ली भी असी जिन्ना कि यत्न असी कर सकते हैं साढ़ा ली जो लीगल सैल है वह करी जा रहे हैं कुदरती साडे सामने ता आ गई कि कल उन्होंने मापे दिल्ली वाले सानू उत्थे मिल गए तिहाड़ दे बाहर असी उस सारी च गल नू समझन दी कोशिश कीती की है फिर रात डिस्कस भी किया सारा तो ये है ताही थोड़े राही ये गल रखी है सीसीटीवी फुटेज है ते जा साडे सानू लगदा है वी ओह कोई मोबाइल लोकेशन देख रहे ने जो सानू लगता है ना तो फर्स्ट ऑफ ऑल यह है कि साडा जिहड़ा डेजिग्नेटेड रूट सी ओह तां पुलिस ने ब्लॉक किया दूजा खोलिया तो इहदी तां हाई लैवल जुडिशियल इनकुआरी असीं ऑलरेडी मंगदे हां तां ही दुध दा दुध ते पानी दा पानी होऊगा ठीक है हुण सवाल यह है कि उन्हां लोकां नूं जिहड़े फिर जिहड़ा पुलिस ने खोल ही दिता धक्किया भी उधर नूं ते जे कुछ लोग चले गए उस वेग च गुमराह होके उन्हां नूं हुण उन्हां केसां च फसाउण लई तो यह बिल्कुल अनजस्टिफाइड है असी इस मामले संयुक्त किसान मोर्चा उन्होंने सारे लोगों की लीगल हेल्प करूंगा देखो मैडम इस तरह है भी इलीगल कन्फाइनमेंट है जो एज पर क्रिमिनल लॉ नो बॉडी कैन बी कन्फाइंड इन पुलिस कस्टडी मोर दैन 24 आवर्स क्योंकि आफ्टर 24 आवर्स जिहड़ी पुलिस इज ड्यूटी बाउंड टू प्रोड्यूस ए परसन बिफोर द मजिस्ट्रेट आइदर टू टेक पुलिस रिमांड और टू टेक जुडिशल रिमांड जिन्हों कहने इसलिए जे इन केसों के अंदर कुछ बंद 24 घंटे तो बाद गैर कानूनी हिरासत रखे वो इनफॉरमेशन से कलैक्ट कर रहे हैं परसन टू परसन तो पहला साडा जिहड़ा कंसर्न यह है भी जो जेलों के बैठे ने पहला उन्होंने बाहर कढ़ाइए जो लापता ने उन्होंने ट्रेस करके उन्होंने घर भेजिए
तो थर्ड कोर्स यह होगा दोज हुआ रिस्पोंसिबल फॉर दिस इलीगल कन्फाइनमेंट उन्होंने खिलाफ कंप्लेट फाइल की जाएगी अगेंस्ट दोज पुलिस ऑफिसर दोज पुलिस स्टेशन जेडे इसलिए जिम्मेवार ने वह कंप्लेट असं फाइल करा जिस तरह के फॉर एग्जाम्पल ये 29 उत्थे घटना हुई सी अपने 29 जो घटना हुई फॉर योर इनफॉर्मेशन रणजीत सिंह नाम का एक जो परसन है वह कस्टडी के बच्चे और डायरैक्ट एलीगेशन जो 307 का सिर्फ वो खिलाफ है और किसी के खिलाफ नहीं उस तो अलावा 33 होर परसन ने जो इनवॉल्व किए 43 सॉरी दोज दे हैव नॉट असाइंड एनी स्पैसीफिक रोल क्योंकि असं वकील जिस तरह कहने भी एफ आई आर के जब तक स्पैसीफिक रोल असाइन ना किया हो किसने की एक्ट किया किसने कोई गाल कढ़ी किसने कोई थ्रैट किया किसी को कृपान सी लाठी किसी को मारी वह केवल रणजीत सिंह एलीगेशन है 307 का बाकी जो रोप इन किए किसी अगला एफ आई आर च कोई एलीगेशन नहीं है इसे दे आर इनोसेंट दे हैव बीन फालसली इंप्लीकेटड सिमिलरली नोटसा की जी गल कही जिहड़िया एफ आई आर 44 ने 14 के बीच बंदे जेलों के ने जिहड़िया बाकी एफ आई आर ने उन्हों का मोटिव यही है कि वह एफ आई आर लॉज हो गई जिहड़ी घटना नरेट करती भी इस तरह हुई है पर परसन आर अनआइडेंटिफाइड वो जिहड़े हुण सारी सीसीटीवी की फुटेज होवे या किसी होर दी होवे वो लैके उन्होंने नोटिस भेज के वो बुला रहे उन्होंने और बुला के उन्होंने एफ आई आर रोप इन कर देंगे उन्होंने कहने फॉल्स इंप्लीकेशन दे आर नॉट डायरैक्टली इनवॉल्व इन एनी अकरेंस और इन एनी इंसीडेंट ये पुलिस का एक बिल्कुल टैरर फैलाने का हरैस करने का मोर्चे सैम फैलाने का यह रिप्रेसिव मेजरस है जिन्होंने असं बहुत स्ट्रोंगली कंडेम किया और लोगों को कहा तकड़े रहो जो एड्डी वड्डी सरकार के खिलाफ एड्डा वड्डा जंग लड़ रहे हैं सेंटर के खिलाफ तो यह नोटिस की ने यह एफ आई आर की है असं बैठे हैं तुहाडे सामने 36 किसान लीडर इनकलूडिंग मी जिन्हें खिलाफ सारी पहली एफ आई आर है 307-395 से वी आर लीस्ट बॉदर्ड अगेंस्ट इट सानू पता है जो मोर्चा असं जितना है तो सारे उपर लीक मार देनी है नाल दी नाल पर यह पुलिस के रिप्रेसिव मेजरस ने जिस तरह थोड़ा प्रेस वाले ने धमकाया पत्रकारों ने आन दिता इंटरनेट बंद किया बैरीकेड लाए गए लोगों आने तो रोका गया दे हैव बीन दे आर अडोपटिंग सो मैनी मीन टैक्टिक्स जिन्होंने असं कंडेम करते हैं तो इस अधीन है असी क्योंकि स्टेप बाय स्टेप चलूगा तो इसलिए कुछ लीगैलिटीज की जरूरत हैगी है क्योंकि जे कंप्लेंट पानी है तो कुछ बेसिक चीज़ा ने जिहड़ियां पूरियां करनियां पैणगियां जे सानू उह ना मिलियां तां इह मुश्किल हो जाणा है इस करके उह विचार अधीन है जो कुछ फाइनल होऊगा जदों करांगे तुहाडे सामने पछाण हो चुकी है पर उहदे लई कंप्लेंट लॉज करन लई कुछ चीज़ां दी जरूरत हुंदी है उस नूं असीं बिना शक साडे एजेंडे ते है उसका जो कुछ फाइनल होऊगा तुहाडे सामने करांगे असीं मैडम इस तरह से क्योंकि असी जो पैनल 3-4 वकील अंदर गए तो जेल सुपरिटेंडेंट का रूम होंदा उहदे अंदर ही वकीलों की मुलाकात करवाउंदे ने वह दो नौजवान साडे कोल आए सानू भी पहला इस भी बड़ी सट्टा लगियां प्रेस दे विच बड़ा कुछ आया किस तरह से पर वो बहुत ही हौसले दे विच सन उन्होंने कोई ऐसी गल नहीं सी ना कोई डर सी ना भय सी उन्होंने असी जदों पुछया तां दूजा कंसर्न यह सी भी बड़ा जी प्रेस दे विच आ रहा भी मोर्चा किस तरह बाहर सरकार प्रचार कर रही भी लोगों च बड़ा सहम हो गया डर हो गया भी शायद लोग मोर्चे दे विच आ नहीं रहे असी उन्होंने कहा भी मोर्चा 26 तरीक तो बाद बैटर फुटिंग ते है जिहड़ा 26 तो पहला सी 26 तो पहला किस किस्म का मिलगोबा सी किसी यू आल नो इट पर 26 तो बाद जो मोर्चे दे विच नखार आया वह नखार आया कि बिल्कुल वह लोग जिहड़े सही मायने दे विच खेती बिलों के खिलाफ खेती कानूनों के खिलाफ किसान खेती करने वाले वो इत्थे बैठे ने तो वो ही आ रहे उस तो बाद जिहड़ा वैसे मौज मेले वाला काम सी डेली विजिट करने वाला जाके मिले वो सारा मुक गया
ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਲੜਾਈ 26 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸਲ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਸਿੱਧੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਮਾਨਾ ਚ ਡਿਟਰਮਿੰਡ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਫੈਕਟਡ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਚ ਬੜਾ ਹੌਸਲਾ ਇਕਦਮ ਹੋਇਆ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਕਹੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੱਤੀ, ਰਿਪੋਰਟ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਵੀ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਦੇ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਮੰਗਾਂ ਲਈ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਨਾਰੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਬੰਦੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਡਰਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਖੜਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 4-5 ਮਹੀਨੇ ਕੈਦ ਕੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਦ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਅੰਦਰ ਰਹੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਜੇਲ੍ਹ ਨੂੰ ਜਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾਰੇ ਮਾਰ ਕੇ, ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇੱਥੇ ਆਏ ਉਹਨੇ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਜੇਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੈਦੀ ਚੱਲ ਚੱਲ ਕੇ ਮਿਲਣ ਆਉਂਦੇ ਸਾਨੂੰ। ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਹੌਸਲੇ 'ਚ ਰਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜਾ ਰਹੀ, ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਬਾਹਰ ਵੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਸਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਹੌਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੁਲੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਰੇਜਮੈਂਟ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਚ ਵੀ ਆਸਾਨੀ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਲੈਣ ਚ ਵੀ ਆਸਾਨੀ ਰਹੇ, ਔਰ ਉਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜੇਲਾਂ ਚ ਨੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਖੱਜਲ ਖਰਾਬੀ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕੋਈ ਮੁਲਾਕਾਤ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਹੂਲਤ ਰਹੇ, ਇਹ ਦਿੱਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੋਲੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਠਾ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਨੰਬਰ 2 ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਆਫਟਰ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਐਂਡ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਐਗਰੀਡ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਗੱਲਾਂ ਲਈ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ ਤਿਹਾੜ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ 9 ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ, ਨਾ ਕਿਤੇ 18 ਨਾ ਕਿਤੇ 20 ਨੇ, ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬੜੀ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋ ਕੰਸੋਲੀਡੇਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਲ੍ਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਡਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਦੂਜਾ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ, ਮੁਲਾਕਾਤ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵਕੀਲ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਜੀ, ਵਕੀਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸਾਡਾ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਕੀਲ ਨਹੀਂ ਪਰ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਲੀਗਲ ਪੈਨਲ ਹੈ, ਘੱਟੋ ਘੱਟੋ ਉਸ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਨੂੰ ਕਹੋ ਅਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰੀਏ, ਜਦ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਉਹਦੇ ਰੂਮ ਜਾਈਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਸਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਹੋਵੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਫੰਡ ਬਾਰੇ, ਸੁਣੋ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਅਸੀਂ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਲਾਈਨ 'ਚ ਕੱਢ ਕੇ 2-2 ਹਜ਼ਾਰ ਅਸੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਮੰਡੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ, ਵੀ ਐਸਾ ਮਕੈਨਿਜ਼ਮ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬਣਾਓ ਵੀ ਜੇਲ੍ਹ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਜਾਣ, ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠਣ, ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੇ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਡਿਸਪਰਸ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕੈਸ਼ ਡਿਸਪਰਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੌਰ ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਸਾਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਫੀਕਲਟੀ ਆਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਹੀ ਟੇਕ ਅਪ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ। ਪਰਟੀਕੁਲਰਲੀ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੀ FIR ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਅਜੇ ਤੱਕ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਦਾ ਕੀ ਰੋਲ ਹੈ। ਘਟਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਪਰੀ ਹੈ ਉੱਥੇ। ਦੂਜਾ ਇਹ ਵੀ ਅਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆਪਣੇ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਵਾਲੀ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਡਿਸਐਸੋਸੀਏਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਮੰਤਵ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਤੋਂ ਵੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਨਾ ਉਹ ਰੂਟ ਸੀ, ਜੇ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਕੁਝ ਗਏ ਕਿਸੇ ਡੀਪ ਰੂਟਡ ਕੌਂਸਪੀਰੇਸੀ ਤਹਿਤ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੜਾ ਕੁਝ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਉਸ ਤਹਿਤ ਲੋਕ ਗਏ, ਤਾਂ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਕੋਲ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਘੱਟ ਵੱਧ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤੇ ਲੀਸਟ ਕੰਸਰਨ ਆ। ਮੋਰਓਵਰ ਸਾਨੂੰ FIR ਜੇ ਮਿਲੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਤਾਂ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਸਨੂੰ, ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਆਪਣੇ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ, ਡਿਸਐਸੋਸੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਫਿਰਕੂ ਡਿਵਾਈਡ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਭਾਂਤ ਭਾਂਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਨਕਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਸਾਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ 'ਚ ਵੀ ਅਮਰਿੰਦਰ ਗਰੋਵਰ ਜੀ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ 'ਚ ਇਹ ਰਿਟ ਪਾਈ ਆ, ਇਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਣ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਭੂਸ਼ਣ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਮਿਲਣ ਦਾ, ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸੀ, ਹਾਲੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਸਦੀ FIR ਡਿਟੇਲ ਨਹੀਂ। ਓਕੇ ਜੀ, ਚਲੋ ਬਹੁਤ